छत का काम इस तरह किया जाता है, बड़ी जो छत होती है मशीन के ज़रिए छत का काम होता है। दुनिया में ये ट्रेंड है, मगर हमारे थपाकर में भी ये ट्रेंड है कि बड़ी जो छत होती है उसका काम इस तरह किया जाता है। इसमें कंक्रीट है, सीमेंट है और रेती है, सब कुछ इसमें शामिल है। मशीन के ज़रिए मिलाया जा रहा है। मिलाने के बाद यही जो ऊपर मशीन चली जाती है, ऊपर की तरफ ये देखें, ऊपर की तरफ जा रही है तो मजदूर रिसीव कर रहे हैं और फिर ये टालियों में डाल के आगे ले जा रहा है। ये टाली वापस आ चुकी है, अभी दोबारा इसको भरेंगे। अब इसको भर के वो उल्टा करेंगे, इस गोल चक्कर आयरन गोल इस जो घूम रहा है इसमें फिर वो मिक्स होगा सीमेंट इसके साथ, फिर जो है वो डाला जाएगा, जो है वो ऊपर जो मशीन जा रही है, टाली जा रही है उसके अंदर। अभी देखना, अभी ये इस जा रहा है इसी गोल के अंदर।